अलिफ से अनार। बे से बकरी। पे से पतंग। ते से तितली। टे से टमाटर। से समर। जीम से जहाज। हे से हुक्का। खे से खरगोश। दाल से दरख्त। जाल से ज़हीरा। रे से रेलगाड़ी। ड़े से पहाड़। सीन से सूरज। शीन से शेर। स्वाद से साबन। दुआ से ज़ईफ। तोए से तोता। ज़ोए से ज़रूफ। ऐन से ऐनक। गैन से गुब्बारे। फे से फुआरा। कॉफ से कलम। लाम से लोमड़ी। मीम से मूली। नून से नाक। वाव से वैन। हे से हाथी। हमजा से कोयला। छोटी और बड़ी ये से याक।